हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे खांसी के बारे में। अभी के समय में मेनली अगर हम देखें तो मौसम जो चेंज हो रही है उस कारण से बहुत सारे लोगों को इतना ज़्यादा खांसी हो रहा है कि उनकी गला भी छिल जाती है। तो अगर हम देखें तो होम्योपैथी में बहुत सारी ऐसी मेडिसिन है जिनका उपयोग कर सकते हैं। मेनली हम अगर स्टार्टिंग करना चाहें तो मॉक्सल 200 से स्टार्ट करते हैं तो बहुत अच्छी रिलीफ मिलती है। उसके साथ अदर भी मेडिसिन हैं जैसे कि रेस्टक्स हैं, ब्रेनिया और एंटीमटाड जैसी मेडिसिन है जो कि उनके सिम्टम के अनुसार दिया जाता है। धन्यवाद।